So guys, back once again with a new video, and you can see the weather today. It is dusk, when the sun is already gone and it is dark. You can see the fog out here, and it is evening. It's somewhere around 6 o'clock. It is raining right from the morning. सुबह से बारिश हो रही है और आप देख सकते हैं वेदर जो कि बहुत ही सुंदर. आई लाइक दिस वेदर टू बी वेरी फ्रैंक. मुझे इस तरह का बहुत अच्छा लगता है वेदर. विदेशों में अगर आप कभी गए हों तो वहाँ आपको इसी तरह का वेदर मिलता है. drizzling and the fog all around. Temperature very low. बिंगो बैक विद अ बैंग. आज काफ़ी दिनों बाद आप बिंगो के दर्शन कर रहे हैं. छत में जो बारिश का पानी है उसे पी रहा है. पता नहीं क्या मज़ा आ रहा है इसे. हेलो कहो. हेलो. अरे भैया, अरे बाबू भैया, आज तो मौसम बहुत ही बढ़िया हो रहा है. अरे वाह, तुझे भी इस तरह का मौसम अच्छा लगता है? हाँ भैया. कहीं देखो, बारिश हो रही है, बारिश. और धुंधवा. अरे धुंधवा नहीं बोलते इसको, इसे बोलते हैं धुंध, फॉगी. हाँ वही घुमा फिरा के वही होता है. चलो हम निकले. तो बिंगो तो निकल गया, लेकिन दोस्तों आप मौसम देख सकते हैं. आज तारीख है 22 एंड इट इज़ ट्यूसडे, मंगल. शाम का वक्त है. बिंगो मौसम के मज़े लेते हुए. डमरू बंद करो. इसको खिलाओ हमें. कनेक्ट करो. अरे डमरू नहीं है, मोबाइल है. हाँ बंद करो. करो. बैठो, खिलाओ मैं. करो, बंद करो. तो गाइस ये बिस्किट खाने के लिए कह रहा है, तो चलते हैं ऐसे बिस्किट खिलाते हैं. So guys, if you like my channel, please like, subscribe and comment. Do comment because I do read your comments. So before signing off, I want to say one thing: be happy, be healthy, and do whatever you like to do in your life. Thank you very much. Bye.